So hello, my dear friends, a warm welcome to all of you at our platform here. And today we are having a wonderful Dr. Rahul Sharma, who has actually cleared his MCA exam in the very first attempt. So I'm like really, really glad to interact with him. So welcome, Dr. Rahul Sharma. Hello, sir. Really glad to hear from you. My name is Dr. Rahul Sharma. Finally, I'm doctor now, so I can say it now. And my education is basically done from in the schooling from Jaipur, Rajasthan, because I belong to Jaipur, Rajasthan. Awesome. And my university was Almaty in Kazakh Russian Medical University. And I got 176 marks in first attempt. So obviously, thanks to you, all the faculties. Thank you. That's really great, man. Like in the first attempt, clear karne ka na, ek feel hi bahut alag hota hai. To main sabse aapse ye puchunga aapse na, like how are you feeling now? Matlab exam ho gaya, clear ho gaya, to kaise feel ho raha hai? Sir, basically when result came, 15-16 baar to believe nahi hua. कि हाँ ठीक है 176 है मेरा बहुत बार चेक करना पड़ा I asked my parents to match the roll number exactly कि हाँ ठीक है 176 ही है I am pass and like fabulous moment I saw my father crying in front of me really really massive moment of my life and I'm really grateful for all the blessings of teachers parents all the supports from family friends and that really helped me a lot Awesome. That is actually that emotional moment that we have been like, you know, working for so many years and all. Matlab unka jo sapna hai, wo pura ho chuka hai. Like that shows in that moment, hai na? Yes, definitely, sir. That point was really, I never saw my family happy like that. Never. Awesome. That's a great gift that you have given to them. Really, really happy with that, man. Yeah. Basically, I got the great gift from my family. They did all the hard work for me. Good. So, Dr. Rahul, aapna ye batana like preparation aapne kab start kiya tha? Like, when did you start your preparation, basically? Sir, exactly without being like lie, honestly, maine second year end tak I was like free bird, ghumna, firna, ye sab. But second year end tak mujhe thoda thoda samajh aane laga ki nahi, FMG itna mazak nahi hai. Let's be serious about it. Aisa matlab result jo 10% aa raha hai iska kabhi usse bhi kam aa raha hai, to mazak nahi hai, but थोड़ा थोड़ा मैंने स्टार्ट किया प्रिपरेशन फिर बीच में रुक गया फिर कोविड वाज डिजास्टर यू नो कोविड की वजह से बहुत ज्यादा लेक हुआ पढ़ने का मन नहीं करता था सारे फ्रेंड्स दूर हो गए थे तो बस बातें चिटचैट ये सब लेकिन फ्रॉम बिगिनिंग ऑफ फोर्थ ईयर फिफ्थ ईयर एंड द सिक्स मंथ्स दैट डेफिनेटली हेल्प मी अलॉट एंड कंटिन्यूअस स्टडी हेल्प मी अलॉट Lovely. So that is like a take-home message for all the students who are watching us, the coming batches who are prepared. Or jo bhi juniors abhi padh rahe hain foreign universities mein, unke liye take-home message hai. Dr. Rahul is telling one important point that starting early is very much important. Hai na Rahul ji? Yes, definitely. Bahut zaruri hai. और जैसे डॉक्टर राहुल जी ने कहा है कि ऐसे एफएमजी भाई मजाक नहीं है तो कहीं ना कहीं आपको ना अपनी मस्ती वगैरह पर्सनल लाइफ के साथ साथ में पढ़ाई करनी जरूरी है डेफिनेटली सर Lovely. अच्छा डॉक्टर राहुल एज यू सेड कि आप एक दो साल तक फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर जो है ना आप भी थोड़ा एंजॉयमेंट वगैरह में थे तो अगर मैं आपसे पूछ सकूं थोड़ा और पर्सनली तो व्हाट वाज द ट्रिगर पॉइंट कहां पर आपको ट्रिगर हुआ किस चीज से आपको ट्रिगर हुआ कि नहीं यार पढ़ना चाहिए सर एक्चुअली मेरे कुछ सीनियर्स थे तो उनका मुझे पता चला कि उनका अभी थर्ड अटेम्प्ट आ रहा है फोर्थ अटेम्प्ट आ रहा है मुझे लगा इतना क्या हो रहा है कि फोर्थ अटेम्प्ट आ रहा है लोग आने से पहले बोलते थे कि नहीं एफएमजी तो नीट से बहुत इजी होता है Exactly. फिर मैंने पेपर देखा तो पेपर तो कुछ समझ ही नहीं आ रहा है बाप रे क्या होता है ये फिर थोड़ा थोड़ा पढ़ना चालू किया यूट्यूब के वीडियोस देखे बहुत सारे टीचर्स के मोटिवेशनल वीडियोस देखे तो फिर समझ में आया कि हाँ अभी थोड़ा थोड़ा स्टार्ट करना पड़ेगा Lovely. और उससे बेसिकली धीरे धीरे बढ़ता गया फिर इंटरेस्ट डेवलप हुआ कुछ टाइम लगा 4-5 months लगा कि मुझे पढ़ने में इंटरेस्ट आ रहा था आने लगा पहले तो इनिशियली कि मुझे कंप्लीट करना था इसलिए मैं पढ़ रहा था फिर धीरे धीरे इंटरेस्ट बढ़ा उसमें फिर मार्क्स आने लगे जीटीज में तो और अच्छा लगा तो डेफिनेटली ये धीरे धीरे स्टेप बाय स्टेप बढ़ता गया लवली दैट्स रियली नाइस तो आप यार मुझे ना एक बात ये बताना चलो ये तो आपका ट्रिगर पॉइंट था आपने स्टार्ट किया लाइक सेकंड थिंग बहुत सारे स्टूडेंट्स ना ड्यूरिंग दिस प्रिपरेशन टाइम ऑल्सो मतलब ये 6 महीने के टाइम में ना कभी कभी ना लो हो जाते हैं और अकेला फील And you have been through the worst, like COVID वाला time जैसा आपने कहा था. Sure, sir, sure. So, मतलब what kept you going during that time? मतलब आप क्या मैसेज देना चाहते हो सबको कि क्या करना चाहिए अगर हमको ऐसे डिप्रेस फील हो अकेला फील हो कोई अपने साथ में नहीं है तो एक दूसरे के लिए क्या करना चाहिए सर बेसिकली एक दूसरे के लिए हमको सबसे पहले तो ये सोचना है कि इट्स नेचुरल सबके साथ ये होता है हम अकेले नहीं है कि हमारे साथ ये हो रहा है कि
मुझे समझ नहीं आ रहा है, मैं पढ़ नहीं पा रहा हूँ, या मुझे याद नहीं रहता है. सबसे इम्पोर्टेंट चीज, मुझे याद नहीं रहता है, ये सबका फेयर होता है. चाहे वो कोविड के टाइम पे हो जब गैप लग गया, या फिर जब हमारी एग्जाम पोस्टपोन हुई तब गैप लगा थोड़ा सा, 4-5 दिन इधर उधर हुए. बट बेसिकली क्या होता है, आपको कंटिन्यू स्टडी करते रहना है. आपका मार्क्स कम आए कोई बात नहीं, उसे इफेक्ट नहीं होना. आपके मार्क्स ज्यादा आ गए किसी जीटी में तो आपको ये नहीं सोचना हाँ मेरा हो रहा है, मैं सही जा रहा हूँ. आपको कंटिन्यू स्टडी करते रहना है. आपको एग्जाम वाले दिन जब पेपर सामने आएगा सब याद है. Awesome. एक लाइन में अगर पुट अप करूं, डॉक्टर राहुल आपको बताना चाह रहे हैं कि अच्छे मार्क्स है तो ज्यादा खुश नहीं होना है, अगर बुरे मार्क्स आ रहे हैं तो आपको उदास नहीं होना है, अपना काम करते जाना है. कंसिस्टेंसी, कंसिस्टेंसी इज इंपॉर्टेंट. दैट्स अ वेरी वेरी स्ट्रॉन्ग मैसेज. सो डॉक्टर राहुल, दूसरी चीज मैं आपसे पूछना चाहूंगा, मेकिंग नोट्स इज वेरी इंपॉर्टेंट ड्यूरिंग अवर प्रिपरेशन? श्योर सर, डेफिनेटली. हैंड रिटन नोट्स आर द की टू सक्सेस. नहीं, आई फील दैट. आजकल तो जमाना चल रहा है जीरोक्स नोट्स करने का. लाइक अगर मैं नहीं, जीरोक्स से फील नहीं आएगा आपको पढ़ने का. अच्छा अच्छा अच्छा. तो आपको क्या अच्छा लगता है, मतलब नोट्स बनाने में ऐसा क्या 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 फायदा है नोट्स बनाने? सर बेसिकली आपको पता होता है आपने कौन से पेज पे कौन सी लाइन लिखी है. एक फोटोग्राफिक मेमोरी बन जाती है कि आपको पता होता है कहीं ना कहीं तो ये लिखा हुआ है. कहाँ लिखा हुआ है नहीं याद आ रहा, बट कहीं लिखा हुआ है ऐसा कुछ. तो वो जब एमसीक्यू होता है तो उसमें तो बहुत हेल्प हो जाती है. लवली. ये मैंने आपसे सवाल इसीलिए पूछा क्योंकि आपको भी पता होगा आजकल ना ये बहुत कॉमन हो गया है. मतलब बस जीरोक्स नोट लो और मतलब इस क्या कहते हैं ना, इंस्टीट्यूट को आ जाओ और क्लास को आ जाओ. तो आई वांटेड टू कन्वे दिस मैसेज, आपके थ्रू मैं मैसेज बताना चाह रहा था सारे जूनियर्स को जो एग्जाम लिखने वाले, भाई प्लीज रिक्वेस्टिंग जीरोक्स नोट्स नहीं. देखो कितने सारे स्टूडेंट्स कह रहे हैं कि अपने खुद के नोट्स लिखना जरूरी है ना. डॉक्टर राहुल, सारे बहुत सारे स्टूडेंट्स का ना ये सवाल होता है कि यार हमने पढ़ तो लिया है सर, लेक्चर तो सुन लिया है, या फिर ऑनलाइन में कहीं से पढ़ लिया है, अब एंड पर इतने सारे सब्जेक्ट्स, 19 सब्जेक्ट्स रिवाइज कैसे करें? तो आपकी स्ट्रेटजी क्या थी? सर मेरी स्ट्रेटजी शुरू से ये रहा कि मैंने जितनी बार रिवाइज किया नोट्स को शॉर्ट करते गया. अच्छा, मतलब पहले अगर फॉर एग्जांपल मेरे नोट्स किसी सब्जेक्ट के पर्टिकुलर 400 पेजेस के थे तो मैंने उसको देखा कि ये सारी चीज कहाँ कहाँ रिपीट होती है, कौन कौन सब्जेक्ट, बिकॉज मेडिकल इज ऑल मिक्स्ड. हमको मेडिसिन में भी वो चीज मिल जाती है, पैथो में भी मिल जाती है हमको, और इधर पीडिया में मिल जाती है. तो मैंने वो चीज वहां से हटाना चालू कर दी शुरू में. Great. तो नोट्स मेरे एंड में आने के बाद पूरे 19 सब्जेक्ट के नोट्स मिलाए, कुछ 1100 पेज में बचे थे. लवली मैन, दैट्स रियली नाइस स्ट्रेटजी. हां फिर तो उससे मतलब यू वोंट बिलीव, 3 दिन में पूरे 19 सब्जेक्ट रिवाइज हो गए मुझसे. Awesome. लास्ट के 3 दिन में. ऑसम ऑसम ऑसम. आपने कितने बार रिविजन किया सर? अराउंड 8-9 टाइम्स. Wow. Wow. So all my dear students, listen this interview very carefully. It's not like an interview, I'm just having a talk with Dr. Saab right now. जिंदगी एक्चुअली यही है यार, मतलब इट इज नॉट लाइक एंडिंग. सेटलमेंट जैसी कोई चीज होती नहीं है. इट इज नॉट, वो कहते हैं ना कि द पीक ऑफ वन माउंटेन इज द बेस ऑफ अनदर माउंटेन. तो वो जाते ही जाना है हमको, बस वो सफर ही हमको एंजॉय करना है. द जर्नी यू हैव टू एंजॉय, है ना? Exactly sir, exactly. एक और सवाल यार, आजकल जो ट्रेंड चल रहा है, like we have like so many sources available outside, multiple platforms, multiple notes available on. तो आप क्या सजेस्ट करोगे आपके अनुभव के हिसाब से, आपका जो एक्सपीरियंस रहा पिछले 6 महीने में, तो एक ही सब्जेक्ट के लिए, फॉर एग्जाम्पल टेक एनी सब्जेक्ट, फॉर एग्जाम्पल फार्माकोलॉजी और माइक्रोबायोलॉजी, तो एक सब्जेक्ट, फॉर एग्जाम्पल सर टेक एनाटॉमी. अच्छा, टेक एग्जाम्पल टेक एनाटॉमी. ओके, I would suggest everybody that single source is the best source. जो भी आपने किया एक बार ही पकड़ा उसको करते जाइए. और अगर मेरे पर्सनल रिकमेंडेशन पूछे तो बहुत कुछ हो जाएंगे. फॉर एनाटॉमी ऑफ कोर्स यू आर द की फॉर एनाटॉमी. यू विद योर स्माइल, विद योर ग्रेस, विद योर पेस स्लोइंग वेरी स्लोली स्लोली, यू मेक अस लर्न एनाटॉमी रियली गुड. एंड आई वॉज अबाउट टू लीव एनाटॉमी फॉर एग्जाम्पल. ट्रस्ट मी सर, बट आई सो योर वीडियोज, I saw your short note videos, and then I felt like कि चलो अभी 20 marks के anatomy आता है तो 14-15 question तो हो जाएंगे आराम से. So that's the way. एक single particular source से उस पर rely कीजिए. सारे teachers best होते हैं, कोई कम या ज्यादा नहीं पढ़ाता है. एक को पकड़ के बार बार उसको revise करना is the key. That's the thing. 10 जगह भटकने से खराब हो जाता है. बिल्कुल बिल्कुल. मैं ये वही तो आपको बताना चाह रहा हूँ सारे स्टूडेंट्स को जो हमको सुन रहे हैं अभी, कि यार ये जो मल्टीपल हॉपिंग है ना, इसमें आप एक्चुअली बेसिकली यू आर मेकिंग अ फूल ऑफ यूर सेल्फ. मतलब एक पेज उठाया, एक दो पेज पढ़ा, फिर उसको छोड़ा, फिर दूसरा उठाया, और अपने आप में ऐसे फील करे कि मतलब मैंने सब कुछ देख लिया है. तो ऐसे नहीं होता है. यस यस एग्जैक्टली.
जैसे डॉक्टर राहुल जी यहाँ पर कह रहे हैं, एक बुक लीजिए कवर पेज टू कवर पेज मल्टीपल टाइम्स पढ़िए, एंड ही हैज डन द रिवीजन लाइक ऑलमोस्ट 8 to 9 times, एंड आई लव दैट स्ट्रेटजी जो आपने उसको नोट्स को अपने कंसाइज किया और अपने पर्सनल नोट्स बनाए. दैट इज रियली रियली वेरी नाइस. दैट वाज रियली हेल्पफुल फॉर मी अ लॉट. बिल्कुल. आई वुड लाइक टू गिव दिस इंफॉर्मेशन फॉर माय जूनियर्स, माय कलीग्स हु कुडंट पास द एग्जाम बिकॉज ऑफ एनी अनफॉर्चुनेट रीजंस. दिस इज द बेस्ट स्ट्रेटजी आई थिंक. According to me, they have their own, but I think according to me, it's sufficient to pass the exam. Absolutely. अगर मुझे कभी चांस मिलेगा जब मैं जयपुर आऊंगा आपके पास, मैं नोट्स लूंगा वो पक्का. Sure, definitely. मैं अपने सारे I gave my notes to my friends. They are studying with them now. So definitely I will show you them. Awesome. Sure. So Rahul ji, just before ending this one here, Dr. Rahul, what is your like one message that strongly that you want to give to the next coming batch, like the students who are going to write on the exam next. मतलब आपने एक चीज जो आप 6 महीने में आपको strongly लगी कि ये चीज यार बहुत important exam के लिए. Sir, basically सबसे important message for newcomers or next FMG students, I would like to say कि बहुत सारे बातें आएंगी कि FMG नहीं होगा, next आ रहा है, कोई क्या बोलेगा, paper कैसा आएगा, इस बार ही tough आएगा, इस बार ही अच्छा नहीं आएगा. Don't think about anything. Just keep hammering. What you are doing is the best way. It's the best thing and the best time to do. Because ab nahi to kabhi nahi. Good. So that was really nice talking to Dr. Rahul here. So very nice to see you. बहुत अच्छा लगा बात करके आपसे ना. Like मुझे बहुत कुछ सीखने को मिला. तो जैसे राहुल जी ने बताया, number one, what we are going to learn from him is that starting early is important. हाँ, life definitely. लेकिन स्टार्टिंग अर्ली इज इंपॉर्टेंट. मैंने भी इनसे आज सीखा है कि भाई ओके, थोड़ा बहुत एंजॉय करना चाहिए लेकिन स्टार्टिंग अर्ली. एंड दूसरा, अपने नोट्स खुद बनाओ और अपने पर्सनल नोट्स बनाओ फाइनली, जो आपको इजी हो रिवीजन एंड मल्टीपल रिवीजन्स. एंड यस, फाइनल मैसेज जो उन्होंने दिया वो बहुत इंपॉर्टेंट है. डिस्ट्रैक्शन से दूर रहो, अच्छे दोस्त बनाओ, पॉजिटिव वाले दोस्त बनाओ जो एक दूसरे को हेल्प करें. डेफिनेटली डिस्ट्रैक्शन से दूर रहो, है ना डॉक्टर? So, sure, bless you, God bless you, dear. I think thank you so much, sir. Internship वगैरह सब आसान हो आपकी, और इंशाल्लाह like in your life you come out with flying colors. Okay. God sure, bless. Sir. We'll awesome. Study with you soon. Sure, anytime. तो थैंक यू डॉक्टर राहुल. थैंक यू सो मच सर. लॉट्स एंड लॉट्स ऑफ सक्सेस. आपके माता जी और पिताजी को दोनों को मेरी तरफ से प्रणाम कहना, ठीक है ना? थैंक यू सर. कन्वे माय रिगार्ड्स टू देम एंड कांग्रेचुलेशंस कि उनका बेटा डॉक्टर बन चुका है आज, ठीक है? थैंक यू सर. ऑल क्रेडिट गोज टू टीचर्स लाइक यू हु ऑलवेज स्माइल विद फ्लाइंग कलर्स. थैंक यू डॉक्टर राहुल. टेक केयर. थैंक यू सर.